सो गाइस ये मैंने मेले से ख़रीदा और मैंने सोचा आप लोगों के साथ अनबॉक्स करूँ। तो ये एक डिस्पेंसर है, तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं। This is so good. Like, I don't know it's good or not, but it's actually very cute. Let's see. So we have to open it like and just close it. और अगर आप यहाँ से इसको प्रेस करोगे तो पानी निकलेगा। और यहाँ पे एक छोटा सा मग्गा जैसा कुछ है, समथिंग मग टाइप। So yeah, this is only for 100 rupees. It's actually cute. What do you think? It's actually very cute.